मैं हूं छोटू और गाइस आज फिर से आप लोग के लिए ना गजब का यार वीडियो लेके आए हैं। जी हाँ गाइस, आज हमारे पास है ये बोलो गाइस। जी हाँ गाइस, हमारे पास है आज हॉर्न और इस भोपू को अभी कुछ अलग करने वाले हैं। इसका कुछ नहीं करने वाले हैं। जी हाँ गाइस, ये जो हॉर्न है ना, ये हमारे लेवल का नहीं है। हटाओ इसको, ये हमारे लेवल का नहीं है। जी हाँ, इसीलिए अभी गाइस इस भोपू से भी खतरनाक भोपू बनाने वाले हैं। जी हाँ गाइस, इससे भी बड़ा और कितना गुना बड़ा पता नहीं, जितना गुना बड़ा गाइस, इसके बराबरी में तो बहुत बड़ा बनाने वाले हैं। जी हाँ, छोटा नहीं होगा, ये अपना लेवल का नहीं है ये ना। चलिए फटाफट शुरू करते हैं, बनाना स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं इससे भी बड़ा भोपू और उसको टेस्ट करके भी दिखाते हैं, ठीक है। लेकिन आप लोग का जो काम है ना गाइस, उसको पहले कीजिए उसको पहले। आप लोग कीजिएगा तभी हम लोग बनाने सकेंगे, ठीक है। आप लोग जब तक नहीं कीजिएगा तब तक नहीं बनेगा। सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। गाइस तो यार हम लोग का चीज जो था वो बन चुका है, देख सकते हैं बड़े ही अलग लेवल में। एक बार इस भोपू को देखिए। जी हाँ गाइस, इस भोपू को देखिए यहाँ पर, इस चीज को देखिए। ओ भाई साहब गाइस, यार देख के बड़ा ही मजेदार आ क्या सीन है। ओ भाई साहब गाइस, मेरे लेवल पे भी देख सकते हैं। हम इसके लेवल पे खड़ा है लेकिन मेरे लेवल से भी कितना बड़ा है यार। इसको खड़ा भी कर दिया यार, खड़ा भी हो गया है। मजेदार बना है यार गाइस, यार लाइक तो बनती है इसके लिए अगर मजा आया ना। मेहनत बहुत की यार, सीरियसली बता रहे हैं, मेहनत बहुत इसका पीछे इसको बनाने के लिए। सुबह से लगे हुए हैं, अब शाम होने को है। सूरज वहां पहुंच गया, थोड़ा देर में शाम भी हो जाएगा, परछाई आने लगा है। पूरा धूप था उस टाइम से शुरू किया था गाइस। लाइक तो बनता है यार। जो लोग हमारे चैनल में नया है ना, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि इसी तरह का और एक्सपेरिमेंट और क्रेजी चैलेंज वीडियो देख पाइएगा सबसे पहले। तो चलिए फटाफट से इसको अब नीचे करते हैं और पारिया इसको टेस्ट करने का। जी हाँ गाइस, अभी नागिन डांस होगा, तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। लास्ट तक जरूर से बने रहिएगा। गाइस यार बन चुका है। जी हाँ, अब पारिया टेस्ट करने का। चलिए बिना लेट के पहले तुरंत शुरू करते हैं। हम लोग का जो बड़ा वाला भोपू है, देख सकते हैं, बड़ा हॉर्न है, उसको आप बताने का पारिया और इसको टेस्ट करेंगे क्या ये सक्सेस हुआ या नहीं हुआ, अब पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए बिना लेट के 3, 2, 1 करते हैं। 3, 2, 1 बनाओ। गाइस क्या आवाज है यार, वो भाई साहब गाइस, नॉर्मल भोपू ना इतना आवाज नहीं करता यार, सीरियसली बता रहे हैं। नॉर्मल वाला भोपू जो है ना, वो सामने आवाज मारता है, बट ये जो पता नहीं कैसा आवाज निकल रहा है, बहुत ही खतरनाक, एकदम सीधा कान पे लग रही है, इतना तेज यार। वो भाई कान खराब हो जाएगा यार ऐसा में तो। लेकिन मजा आ गया, जो भी बोलिए। हम लोग का जो चीज है ना, बिल्कुल सक्सेस हो चुका है। अगर मजा आया हो ना तो लाइक का बटन जरूर से ठोक दीजिएगा गाइस। और जो लोग हमारे चैनल में पहली बार आए हो बिना सब्सक्राइब किए जाइएगा नहीं। तो चलिए मिलते हैं फिर से किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए सभी को टाटा बाय, जय हिंद।